कैराना के मोहल्ला पिपलो तला में बारिश के चलते एक मकान गिर गया और परिवार के सदस्य उसमें बाल बाल बचे। दरअसल आपको बता दें कि पिछले कई दिनों से यहाँ लगातार बारिश हो रही है और बारिश से कैराना क्षेत्र के गांव और कस्बों में काफी मकान गिर चुके हैं, जिसमें भारी नुकसान होने की संभावना है। एक गरीब व्यक्ति का ऐसा ही घर गिरा है। जब एक गरीब का आशियाना बारिश में गिर गया, वहां खेल रहे छोटे छोटे बच्चे बाल बाल बचे। वहीं यामीन ने बताया कि वह पिछले 50 वर्षों से इस मकान में किराए से रह रही थी, जिसमें वह अपने बहू बेटे के साथ रहती। उसके बेटे रिजवान के 4 बच्चे भी हैं। मकान के गिरने से उसके बेटे रिजवान का रोजगार भी बंद हो गया है। मकान में खड़ी उसकी रेहड़ी भी टूट गई है और घर के अन्य सामान भी दब गए हैं। मकान के पड़ोस में रहने वाले कुछ लोगों ने मौके पर पहुंचकर छोटे छोटे बच्चों की जान बचाई, जो बाल बाल बचे, जबकि रिजवान के 2 छोटे छोटे बच्चे बाहर गली में खेल रहे थे। मोहम्मद यामीन। क्या हुआ है? मकान कैसे गिरा? मकान बरसात में कुछ पहले खिला खड़ा था, गिर गया। कोई घटना तो नहीं, कोई दबा तो नहीं? नहीं, बस सामान दबा। कितना नुकसान हो गया? तो बावड़ा हो रहा, मुझे हिसाब का मैं देखूंगा क्या का सामान मेरा क्या खत्म हुआ। किस टाइम गिरा है? टाइम तो देख लो, ये हुए कम से कम भी कोई 15-20 मिनट। शामली से फुरकान जंग की रिपोर्ट।